हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों गल्फ नौकरी में आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत दिनों के बाद ऑटोमोबाइल सेक्टर का जॉब आया है जो कि सीएनसी ऑपरेटर और सीएनसी डिपार्टमेंट का बहुत सारे पोस्टों के लिए है। बहुत दिनों से आप लोग बता रहे थे कि ऑटोमोबाइल के लिए कोई जॉब, ऑटोमोबाइल के लिए कोई वैकेंसी है तो बताने का। तो ऑटोमोबाइल का टाइम आ गया है, बहुत दिनों के बाद आया है। इसमें आप जल्दी से जल्दी अप्लाई करें और जल्दी से जल्दी जॉब पाएं, क्योंकि दोस्तों सीएनसी डिपार्टमेंट का बहुत कम वैकेंसी आती है। क्योंकि आपको ही पता है गल्फ कंट्री में ज़्यादातर वैकेंसी जो है ऑयल एंड गैस फील्ड का आता है, और अपने यहाँ जो है सिर्फ और सिर्फ ऑटोमोबाइल सेक्टर का ही ज़्यादातर जॉब मिलता है हमारे यहाँ। तो बहुत सारे लोग जो है वो उनको सिर्फ और सिर्फ जो है ऑटोमोबाइल सेक्टर का ही एक्सपीरियंस रहता है, जिससे कारण कि वो ऑयल एंड गैस फील्ड में जल्दी नहीं अप्लाई करना पाते। दोस्तों, आपसे बस एक यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें, आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। आपका जो भी पोस्ट है, आप जिस भी पोस्ट पर हैं, आपके लिए इसमें जरूर है। ओके, तो दोस्तों आपसे बस यही रिक्वेस्ट है कि आप इसको पूरा एंड तक देखें एंड आप जरूर से जल्दी से जल्दी इसमें अप्लाई करें। ओके दोस्तों, फिर चलते हैं वैकेंसी की ओर कि कौन कौन सी वैकेंसी आई है। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे बेल आइकन दिए हुए को जरूर दबाएं। तो दोस्तों पहला जो वैकेंसी है वो है सीएनसी ऑपरेटर का। अगर आपके पास 3 साल से ज्यादा का एक्सपीरियंस है सीएनसी ऑपरेटर में, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना मस्ट जरूरी है नॉलेज के साथ साथ। क्योंकि दोस्तों आप इंटरव्यू में बैठोगे वो सही है, आप वो जो भी पूछोगे आप बताओगे, जो भी पूछेगा क्लाइंट आप बताओगे, ये सही बात है। लेकिन मेन तौर से जो है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ही आपका बताएगा कि हाँ आपने यहाँ पे जॉब किया है, इस फील्ड में जॉब किया है, इस पोस्ट पे आपने जॉब किया है। ओके दोस्तों, तो अगर आपके पास सीएनसी ऑपरेटर का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। 3 साल से अधिक का एक्सपीरियंस है तो दोस्तों आप इंटरव्यू देने जाओगे, पासपोर्ट एंड आपका सीवी एंड आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट और आपने जो भी पढ़ाई किया है उसका डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना है। साथ में आपको सारे डॉक्यूमेंट्स के 2-2 फोटोकॉपी, 2-2 सेट आपके साथ लेके जाना है, तभी आपको इंटरव्यू में बैठने दिया जाएगा। ओके, और दोस्तों दूसरा जो है वो है सीएनसी प्रोग्रामर का। अगर आपने एज अ प्रोग्रामर प्रोग्रामिंग का जॉब किया है, सीएनसी प्रोग्रामर अगर आप हैं, आपको जी कोड, एम कोड वगैरह सब चीज मालूम है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें मिनिमम जो है आपको एज अ प्रोग्रामर आपको एक्सपीरियंस जो है वो 2 साल का कम से कम होना चाहिए, तब जाके आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। ओके दोस्तों, तो मैं बता दूं कि ये जो वैकेंसी है वो ओमान कंट्री के लिए बहुत अच्छी कंपनी है। कंपनी भी अच्छी है, कंट्री भी अच्छी है, इसमें कोई दो मत वाली बात नहीं है। और आपका रहना, खाना, ट्रेवलिंग सब आपका कंपनी की तरफ से, आपको किसी चीज में कोई पे नहीं करना है। ओके दोस्तों, और दूसरा जो है दोस्तों वो है लाइन इंचार्ज का। अगर आपके पास लाइन इंचार्ज का एक्सपीरियंस है सीएनसी डिपार्टमेंट में, आप इसमें एक्सपीरियंस है, होल्डर है, आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। ओके दोस्तों, तो आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जरूर होना चाहिए। उसके बाद जो है दोस्तों वो है फिटर एंड वायरमैन। अगर आपने इंडस्ट्री में काम किया है एज अ फिटर, एज अ वायरमैन के, अगर आपको लो वोल्टेज हाई वोल्टेज दोनों का नॉलेज है, वायरमैन में आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप फिटर हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों यही 4 वैकेंसी है हमारे पास, फिटर का, वायर ऑपरेटर का एंड सीएनसी ऑपरेटर का एंड प्रोग्रामिंग का, सीएनसी प्रोग्रामर का। अगर आपके पास इसमें एक्सपीरियंस है तो आप जल्दी से जल्दी अप्लाई करो। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो इंटरव्यू है वो आपका बड़ोदरा में होने वाला है। और अगर आप ये जानना चाहते हो कि कहाँ पे इंटरव्यू है, वहां का कॉन्टेक्ट नंबर आपको चाहिए, तो आप अपने नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो इस वीडियो के नीचे कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो, सीएनसी प्रोग्रामर के लिए, सीएनसी ऑपरेटर के लिए, फिटर के लिए या फिर वायरमैन के लिए। आप अपना ये करना है कि मैं फिटर से अप्लाई करना चाहता हूँ, इसका इंटरव्यू कहाँ है, मैं आपको सारा डिटेल प्रोवाइड करूंगा। अगर आपको फिर भी कोई परेशानी होती है दोस्तों तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में जैसे ही क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको व्हाट्सअप लिंक मिलेगा। उस व्हाट्सअप लिंक पे क्लिक करके आप गल्फ नौकरी के ग्रुप में आप डायरेक्ट ऐड हो जाओगे व्हाट्सएप पे। और उसके बाद आपको कोई भी परेशानी होती है, कोई भी क्वेश्चंस होते हैं आपके माइंड में या फिर आपके मन में, जो भी क्वेश्चंस हैं आप
उस गल्फ नौकरी के एडमिन को 3-4 एडमिन है, आप किसी को भी मैसेज करके आप उससे आंसर ले सकते हो। कोई भी क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हो इस वीडियो के रिगार्डिंग एंड जॉब के रिगार्डिंग। आप कुछ भी क्वेश्चन जो है वो पूछ सकते हो, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। उसका ना तो आपसे कोई चार्ज लिया जाएगा, ना ही आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो दोस्तों आप लेट मत करो, जल्दी से जल्दी अप्लाई करो, क्योंकि ऑटोमोबाइल सेक्टर का जल्दी वैकेंसी नहीं आता है। ओके दोस्तों, और लास्ट में मैं यही कहूंगा दोस्तों कि अगर आपके कोई रिलेटिव या फिर कोई दोस्त या फिर कोई भाई अगर आपको लग रहा है कि वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, तो आप उसे भी ये वीडियो जरूर शेयर करो और बोलो कि वो जल्दी से जल्दी अप्लाई करे एंड गल्फ नौकरी के ग्रुप में ऐड हो जाए, ताकि मैं डेली 3-4 अपडेट जो है जॉब के रिलेटेड, इंटरव्यू के रिलेटेड मैं डालते रहता हूँ व्हाट्सएप ग्रुप में एंड यूट्यूब पे भी डालते रहता हूँ दोस्तों। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा, आप वीडियो देखेंगे, आप जल्दी से जल्दी उसमें अप्लाई कर पाएंगे। ओके दोस्तों, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।